बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। आइंदा 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान में मौसम कैसा रहेगा, कहां कहां बारिश, गरज चमक और तेज हवाएं मुतवक्के हैं। इन तमाम इलाकों के नाम जहां मौसमी सूरत हाल तब्दील हो रही है। मौसम की बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दें, बहुत शुक्रिया नाजरीन। कल इतवार के रोज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क, जबकि जनूबी और वस्ती इलाकों में शदीद गर्म रहेगा। 23 मई से मुल्क में मगरबी हवाओं का एक ताकतवर स्पेल दाखिल हो रहा है और साथ ही मानसून की हवाएं भी दाखिल हो रही हैं, जिसकी वजह से मुल्क भर में जबरदस्त बारिशों का इम्कान। ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम साफ, ताहम बलोचिस्तान के बाद इलाकों में हल्के बादलों की तश्कील। मुल्क के बेशतर इलाकों में गर्मी का राज बरकरार। बेशतर मैदानी और जनूबी इलाके शदीद गर्मी की लिपेट में। दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि जनूबी और मैदानी इलाकों में शदीद गर्म रहने का इम्कान। गर्मी के बायस दिन के वक्त गैर जरूरी सफर से इज्तनाब करें। बलूचिस्तान और सिंध के बेशतर सहेली इलाकों में मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। इसके साथ ही नाजरीन इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।